वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो हम लोग आज देखने वाले कुछ कॉमन पीसी बिल्डिंग मिस्टेक्स। तो चलो शुरू करते हैं। हम लोग का सबसे फर्स्ट मिस्टेक होता है हमारा जो स्क्रू ड्राइवर है जिससे हम लोग पीसी बिल्ड करते हैं वो सब उल्टा उल्टा यूज़ करते हैं हम लोग। मतलब भाई प्रॉपर टूल यूज़ नहीं करते हम लोग। देखे तो मतलब कोई भी स्क्रू ड्राइवर लिया उठा लिया भाई पीसी बनाना शुरू कर दिया। भाई मत करो ऐसा। मेरा खुद एक्सपीरियंस है। फर्स्ट ऑफ ऑल उन स्क्रू ड्राइवर पे आप लोगों को सही से ग्रिप नहीं मिलेगा तो फिर स्लिप हो गया ना, मदरबोर्ड गया आपका। मदरबोर्ड या फिर जहाँ पर भी आप यूज़ कर रहे हो ना वो स्लिप हो गया, थोड़ा सा भी गया आपका। तो मैग्नेटिक स्क्रू यूज़ करो स्क्रू ड्राइवर्स, तो फिर आपका किधर भी स्क्रू गिर गया तो फिर आप उधर से फटाक से उठा सकते हो विदाउट हाथ आप डाल नहीं सकते जिधर जिधर भी, उधर से आप स्क्रू ड्राइवर डाल के उठा सकते हो। मैग्नेटिक है तो फिर तो फर्स्ट ऑफ ऑल यूज़ प्रॉपर टूल्स। तो हमारा सेकेंड गलती है, सब कुछ सही हो गया, हमारा पीसी बिल्ड हो गया, हम लोग का पीसी नहीं चल रहा है, अभी क्या करें। तो ज़्यादा नहीं करना है आप लोगों को, जस्ट PSU का स्विच ऑन कर दो, हो जाएगा। एक्चुअली ये करते बहुत लोग, मैं ही करता हूँ भाई। पैनिक हो जाते भाई लोग। मतलब पावर सप्लाई के स्विच बंद है एंड हम लाइक भाई चल क्यों नहीं रहा, भाई क्या हो गया क्या हो गया। तो इससे भी फिक्स नहीं हुआ तो फिर हमारा थर्ड टिप पे आ जाते हैं, अपना कनेक्शन चेक करो। मतलब किधर भी ढीला छूट गया तो फिर आपका गया, मतलब ऑन ही नहीं हुआ ना ऑब्वियसली। ज़्यादातर होता है 24 पिन पे, 24 पिन थोड़ा सा भी खुला होगा ना गया, आपका बूट ही नहीं होगा। GPU का केबल रहेगा खुला हुआ तो फिर आपका उधर बूट होगा, बूट होके दिखाएगा योर GPU पावर इज़ नॉट प्लग्ड इन, ऐसा कुछ दिखाएगा। चेक करो अपना कनेक्शंस, ठीक है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं अपना फोर्थ मिस्टेक पे, अपना केबल मैनेजमेंट फिक्स करो भाई। मतलब जब से आप पीसी बिल्ड कर रहे हो तब से आप केबल मैनेजमेंट का एक अच्छे से केबल मैनेजमेंट करना। फ्यूचर में आप जब भी अपग्रेड करोगे ना तब बहुत ही ईजी पड़ेगा आपको, आपका केबल किधर है वो ढूंढने के लिए तो आपको बहुत ही ईजी पड़ेगा। तो फ्यूचर अपग्रेड के लिए केबल मैनेजमेंट सही से करके रखोगे तो फिर दिक्कत ही नहीं होगा। तो केबल मैनेजमेंट फिक्स करो, एंड केबल मैनेजमेंट फिक्स नहीं करोगे ना तो फिर आपका एयर फ्लो भी अटकेगा केबल के अंदर, तो फिर आपका ये टेम्परेचर भी बढ़ेगा। तो फिक्स योर केबल मैनेजमेंट। तो इसी के साथ हम लोग आ जाते हैं हमारे फिफ्थ मिस्टेक पे। मेरे साथ हुआ है ये फिफ्थ मिस्टेक। सॉफ्टवेयर वाइज मेरा एक क्रैश हो रहा था, मतलब हार्डवेयर का कोई दिक्कत नहीं था, मेरे को पता था, मैं श्योर था। तो मेरे को भाई लगा ठीक है विंडोज़ एक्सट्रीम चला गया है, बार बार क्रैश हो रहा है तो फिर विंडोज़ फॉर्मेट करके देख लेते। 4 बार किया मैंने फॉर्मेट, 4 दिन में 4 बार फॉर्मेट किया लिटरली, एंड फिर भी क्रैश हो रहा था। तो बाद में मेरे को याद आया मैं रैम का ओवरक्लॉक करके रखा था, तो रैम का ओवरक्लॉक एक्सट्रीम हो गया था कुछ, दैट्स वाई बार बार क्रैश हो रहा था। एंड मैं वो भूल चुका हूँ, रैम ओवरक्लॉक्ड है, मैं भूल चुका हूँ। तो कुछ भी क्रैश हुआ आपका कंप्यूटर, सबसे पहले आपका बायोस रीसेट करो। बायोस रीसेट कैसे करना है, जैसे आपका वो मदरबोर्ड पे एक छोटा सा बैटरी आता है, उसको खोल दो, लगा दो, 10 सेकंड बाद हो गया रिसेट। जिन जिन मदरबोर्ड पे अच्छा मतलब बायोस रीसेट का बटन रहता है उन मदरबोर्ड पे तो और भी ईजी है, दबा दो, रीसेट हो गया बायोस आपका। तो इसी के साथ हम लोग आ जाते हैं हमारे 6 टिप पे, फैन कॉन्फ़िगरेशन। हम लोग हमेशा करते हैं मतलब फ़ैन लगा देते हैं, बट कैसे लगाया बहुत लोग सोचते भी नहीं है। जस्ट लगा दिया, उसके बाद सोचे भाई पीसी का अब टेम्परेचर क्यों नहीं गिर रहा है, तो पकड़ लीजिए आपका सारा फैन आपका पीसी के अंदर ले रहा है हवा, तो फिर भाई जो गर्म हवा पैदा हो रहा है आपके पीसी के अंदर वो कहाँ से जाएगा। तो उसके लिए भी तो एक डेडिकेटेड 1-2 फैन रहना चाहिए। तो अपना फैन का डायरेक्शन सही करो हमेशा। तो हम लोग का 7th मिस्टेक है, हम लोग साटा केबल कभी विदाउट लॉक वाला साटा केबल ले लेते हैं। मतलब जैसे कि मैंने दिखा रहा हूँ आपके वीडियो पे, ये वाले साटा केबल कभी भी दिक्कत दे सकते हैं आप लोग, बट ये लॉक वाला साटा केबल आपको दिक्कत नहीं देगा, क्योंकि ये लॉक वाला साटा केबल अटक जाता है, खींचोगे तो फिर बाहर नहीं आएगा, बट विदाउट लॉक खींचोगे बाहर आ जाएगा। तो फिर आप टाइटली केबल मैनेजमेंट किए, क्या पता आपका साटा केबल खुल गया किधर से भी, आपने देखा नहीं, ध्यान नहीं दिया, कैबिनेट लगाया, OS बूट नहीं हो रहा है, बायोस बूट हो रहा है, तो फिर चेक कीजिए ये। तो इसी के साथ हम लोग आ जाते हैं हमारे 8
मिस्टेक पे, तो हमारा 8th मिस्टेक है, आप लोग जब भी हमारे मदरबोर्ड पे कोई भी स्क्रू लगाते टाइम मदरबोर्ड के पीछे गिर गया स्क्रू, तो हम लोग बहुत लोग करते गए स्क्रू को रहने देते हैं। प्लीज़ आपके मदरबोर्ड को आपके स्क्रू मतलब जो नीचे स्क्रू रहते हैं ना उसमें मत रखो, स्क्रू निकाल लो कैसे भी करके। पूरा मदरबोर्ड खोलना पड़े तो खोलो भाई, बट स्क्रू निकाल लो। मैंने जैसे बोला था ना मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर, तो ये यूज़ करके निकालो आप कैसे भी स्क्रू। वो आप लोगों को शॉर्ट सर्किट दे सकता है आपके पीसी बिल्ड पे। मतलब थोड़ा सा भी शॉर्ट सर्किट हो गया ना आपके मदरबोर्ड के साथ, आपका मदरबोर्ड गया भाई। मदरबोर्ड के साथ बहुत कुछ जा सकता है, लौड़े लग सकते हैं आपके पूरे। तो प्लीज़ आपने जो स्क्रू गिर चुका है आपका मदरबोर्ड के पीछे या फिर किधर भी, उसको कैसे भी करके ढूंढ के निकालो एंड निकाल के यूज़ कर लो उसको फिर से भाई। बट प्लीज़ पीछे मत रहने दो अपना स्क्रू। तो इसी के साथ हम लोग आ जाते हैं हमारे 9th मिस्टेक पे। तो हम लोग जब भी पीछे अपने अपग्रेड करते या फिर इंटेल से एमडी से इंटेल आते या फिर कोई भी हार्डवेयर वाइज चेंज करते, तो हम लोग कई बार क्या करते पुराने विंडोज़ यूज़ कर लेते। तो माइनर अपग्रेड पे आपका चलेगा वो, मतलब जैसे कि आपने रैम अपग्रेड कर लिया, आपका जीपीयू अपग्रेड कर लिया तो चल जाएगा। बट आपका मदरबोर्ड चेंज कर लिया, प्लेटफॉर्म चेंज कर लिया तो नहीं चलेगा भाई, आपको विंडोज़ क्रैश देगा ही देगा। मतलब कुछ भी दिक्कत हो रहा है तो समझ लीजिए आपका पुराना ड्राइवर नया ड्राइवर के साथ कुछ इंटरफेयर हो रहा है एंड आपको विंडोज़ रीइंस्टॉल करना है। नहीं किया ना तो आप भाई क्या ही बोले भाई, आप कैसे भी बैकअप लेके आपका विंडोज़ क्लीन इंस्टॉल कीजिए, नहीं तो बहुत दिक्कत देगा। तो इसी के साथ हम लोग आ जाते हैं हमारे 10th मिस्टेक पे। तो ये बहुत लोग सोचेंगे बहुत ही ज़्यादा सिली मिस्टेक है, बट एक्चुअली मैंने देखा है एंड मेरे जब मतलब कोई किसी को मैं पीसी बिल्ड करके देता हूँ तो घर पे जाके वो जब सेटअप करते हैं या फिर मेरा दोस्त नहीं किया था ये, अपना जो जीपीयू है उसके पास आई थिंक 5600 XT था या 5700 XT था। तो उसने जीपीयू की जगह मदरबोर्ड पे HDMI केबल लगा दिया एंड उसका AMD का सिस्टम था, तो मेरे घंटा भी डिस्प्ले नहीं आने वाला था। तो फिर वो पैनिक हो गया, वो भी लाइक कैसे भाई क्या होगा, क्या हो गया ब्रो। तो मेरे को लगा वो ये मतलब मदरबोर्ड पे शायद HDMI लगा दिया है जीपीयू की जगह। तो फिर मैंने उसको बोला वीडियो कॉल पे, तो भाई एक बार मेरे को पीछे दिखा, तो फिर एक्चुअली मैंने देखा वो अपने मदरबोर्ड पे HDMI लगा दिया जीपीयू की जगह। तो प्लीज़ आपका जब भी डिस्प्ले नहीं आ रहा है या फिर कुछ भी दिक्कत हो रहा है तो देख लीजिए आपका जीपीयू पे HDMI केबल या फिर डिस्प्ले केबल लगा हुआ है या नहीं है। तो इसके साथ आ जाते हैं हमारे 11th मिस्टेक पे, डोंट यूज़ चीप थर्मल पेस्ट। भाई मतलब जो थर्मल पेस्ट 100 रुपये का मिलता है ना, मतलब ऐसे ही बड़े बड़े सिरिंज पे, वो मत यूज़ करो। मैंने एक बार यूज़ करके देखा है, उसका मतलब बहुत ही गंदा परफॉर्मेंस होता है थर्मल परफॉर्मेंस। तो प्लीज़ यूज़ कूला मास्टर एंड रेपुटेटिव थर्मल पेस्ट। आप चाहो तो लिक्विड मेटल यूज़ कर लो भाई, आपका मर्जी है। तो फिर प्लीज़ आप चीप थर्मल पेस्ट यूज़ मत करो। तो इतना ही था आज की वीडियो के लिए, तो मिलते हैं ऐसे कैसे नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।